जैसे बच्चों को कोल्ड हो जाता है, कफ हो जाता है, तो एलोपैथी ना देकर हम क्या दे सकते हैं उनको? पहले 200 ml का पानी गर्म कीजिए, उसको बंद कर दीजिए। सो उसके अंदर एक पॉड ऑफ गार्लिक, थोड़ी सी सिनेमन एंड थोड़ी सी सौंफ, ये डाल के उसको 25 मिनट उसको रहने दीजिए वो पानी। एंड फिर थोड़ा सा हनी जस्ट फॉर देयर टेस्ट। वार्म होने के बाद हनी डालेंगे, थोड़ा सा नींबू डालेंगे और उनको पूरे दिन में 3 टाइम ये पिलाएंगे। ओके। एंड इट विल रियली सूद देयर थ्रोट। ज्यादातर दिल्ली में ये प्रॉब्लम बहुत है पोल्यूशन एंड विंटर के टाइम पे। दिस इज अ बेस्ट टिप दैट दे कैन फॉलो।